हेलो गाइस, ये देखिए आज हमारे यहाँ इतनी तेज़ बारिश हो रही है, वो भी बिन मौसम बरसात। ये कोई बारिश का टाइम नहीं है, फिर भी बारिश हो रही है। बट अच्छा लग रहा है, ठंडी ठंडी हवा आ रही है, अच्छा लग रहा है। मन कर रहा है नहाने का, लेकिन नहीं नहा सकते क्योंकि इस मौसम में अगर नहा लिए ना तो बीमार पड़ जाएंगे, जो हमें नहीं पड़ना। ठीक है, ये देखिए इतना ठंडा ठंडा अच्छा लग रहा है। ला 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 ला। बरसात के दिन आए नहीं, बरसात के दिन गए। दिखाते हैं आपको बाहर निकल के, जूम करके दिखाते हैं। देखो बारिश हो रही है, देखिए, है ना, बारिश हो रहा है ना। अच्छा।